فتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون فرعون کی قوم کے سرداروں نے کہا کیا تو موسیٰ کو اور اس کی قوم کو اسی طرح چھوڑے رکھے گا تاکہ وہ زمین میں فساد پھیلائیں تاکہ تجھے چھوڑ دیں اور تیرے معبودوں کو بھی چھوڑ دیں فرعون نے کہا کہ جلد ہی ہم ان کے لڑکوں کو قتل کریں گے اور ان کی عورتوں کو ہم زندہ رکھیں گے اور ہمارا اقدار ان کے اوپر مستحکم ہے موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اے قوم اللہ سے مدد طلب کرو اور صبر کرو یقیناً ملک اللہ کا ہے وہ جس کو چاہے عطا کرے اپنے بندوں میں سے لیکن انجام تو متقیوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہنے لگے کہ موسیٰ تمہارے آنے سے پہلے بھی ہم ستائے جاتے تھے اس ملک میں اور تمہارے آنے کے بعد بھی ہم ستائے جاتے ہیں موسیٰ نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ خدا تمہارے دشمن کو برباد کر دے اور زمین میں تمہیں اپنا خلیفہ بنائے اور پھر دیکھے کہ تم زمین میں کس طرح سے کام کرتے ہو قال الملأ من قوم فرعون فرعون کے قوم کے سرداروں نے کہا اتذر موسیٰ وقومہ لیفسدوا فی الارض کیا آپ موسیٰ کو اور اس کی قوم کو یوں ہی چھوڑے رکھیں گے تاکہ گڑبڑ پھیلائیں ملک میں فساد کریں دنگا کریں اس سے پہلے کہ رکو میں آپ پورا دیکھ چکے ہیں کہ کس طرح سے موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں کا مقابلہ کیا اور فرعون کو شکست فاش ہوئی اپنے ہی شہریوں کے سامنے فرعون کو شرمندہ ہونا پڑا موسیٰ علیہ السلام کے اوپر جادوگر ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد آخر میں یہ رکو جو ختم ہوا تھا وہ ان کی دعا پر ہوا تھا کہ اے پروردگار ہمیں ثابت قدم رکھ اور ہمیں مسلمان ہونے کی حالت میں موت یہ ایسا واقعہ تھا کہ جس سے فرعون کی بنیاد ہل گئی پوری فرعون کی گڈ ول جو ہے ختم ہو گئی کیا کرنا چاہیے پریشان حال ہو گئے لوگ اس کے دربار کے جتنے درباری تھے ململا یعنی جو اس کی پارلیمنٹ تھی پریشان ہو گئے وہ لوگ کہ کیا کرنا چاہیے کون سا ایکشن لینا چاہیے اس کے خلاف ملک میں ہماری ہوا اکھڑ چکی ہے بنی اسرائیل کی طاقت بڑھتی جا رہی تھی بنی اسرائیل 20 لاکھ کے قریب تھے تورات کے بیان کے مطابق اس وقت 1 کروڑ آبادی تھی مصر اور 1 کروڑ کی آبادی میں 20 لاکھ بنی اسرائیل تھے یعنی 20%, یعنی وہی تناسب جو آپ کا ہندوستان میں وہی تھا بنی اسرائیل کا اس وقت مصر. اور یہ بڑی تعجب خیز بڑھوتری ہے کیونکہ یوسف علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اور موسیٰ علیہ السلام کے زمانے تک جو یہ عرصہ ہوتا ہے اس میں آبادی اتنی تیزی کے ساتھ بڑھنا بنی اسرائیل کی جو تورات بیان کرتی ہے یہ بڑی تشویشناک بات تھی. یہ صرف ایسا نہیں تھا کہ توالد و تناسل سے بڑھی تھی آبادی بلکہ اتنا یعنی ایسا اندازہ ہوتا ہے کہ دعوت اس بڑے پیمانے پر کی گئی تھی اس بڑے پیمانے پر دی گئی تھی کہ لوگ جو ایمان لائے موسیٰ علیہ السلام کے اوپر وہ سارے بنی اسرائیل میں شمار کیے گئے اور وہ ساری مردم شماری کاؤنٹ کی گئی بنی اسرائیل میں. ورنہ محض 4 پشتوں کے اندر اتنا زبردست آبادی بڑھ جانا چند آدمیوں کا اور 20 لاکھ آدمی ہو جانا یہ ایک بہت حیرت انگیز بڑھوتری ہے. تو اس سے پریشان تھے یہ فرعون کے لوگ کہ ان کی آبادی اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ ملک میں یہ اپنا ایوریج بڑھاتے جا رہے ہیں اور اس رفتار سے اگر بڑھتے رہے تو پورے ملک پر قبضہ کر لیں گے. موسیٰ علیہ السلام کی شکل میں جب ایک جاندار قائد ان کو نظر آیا کہ یہ ان کو منظم کر سکتے ہیں ان میں سائی صلاحیتیں ہیں اور ساتھ میں جب ان کے معجزات دیکھے تو پریشان ہو گئے وہ کہ اب ہمارے اقدار کے لیے خطرہ ہے ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو اس کی پارلیمنٹ کے ممبروں نے پوچھا فرعون سے کہ موسیٰ کو کیا چھوڑ دیا جائے گا یوں ہی اتنا بڑا انہوں نے سب کے سامنے یعنی ہماری حکومت کی جڑیں کھوکھلی کر دینے والا اقدام کیا ہے مظاہرہ کیا ہے اور کس طرح سے چھوڑ دیا جائے گا کیا چھوڑ دیں گے آپ موسیٰ کو اور اس کے قوم کو لیفسدوا فی الارض تاکہ زمین میں آتنکوادی بن جائیں لیفسدوا فی الارض فساد پھیلائیں جھگڑا ان کے اوپر تو ٹاڑا لگنا چاہیے انہیں تو بند کر دینا چاہیے.
तमाम जमीन झगड़ा फैला देंगे ये लोग तो गड़बड़ मचा देंगे। इख्तदार हमेशा यही समझता है कि मजलूम कौम अगर एहतजाज की आवाज बुलंद करे तो वो फसाद फैलाना है उसको, ये फसाद फैलाएंगे, बस एक ही इल्जाम लगाते हैं कि ये फसाद फैलाएंगे, मुल्क में गड़बड़ करेंगे, मुल्क का अमन अमान गारत कर देंगे। जब वो बेटों को कत्ल करें, नस्ल कुशी करें तो अमन अमान गारत नहीं होता है, औरतों को अपनी हरम सराओं की जीनत बनाए तो अमन अमान गारत नहीं होता है, बेगुनाह लोगों को फंसाएं और उनको जो है बेगार लें उनसे तो अमन अमान गारत नहीं होता है, और जब एक कुचली हुई कौम सदा एहतजाज बुलंद करे तो उनका अमन अमान खतरे में पड़ जाता है। ये जमीन में फसाद फैलाएंगे। वयजरक आलिह तक, और तुझे और तेरे माबूदों को छोड़ देंगे। ये लोग जो है फसाने माजी बन जाएगी, आपकी सल्तनत, आपकी शौकत और आपके माबूद जो है, यानी दीन भी बदल देंगे, सियासत भी बदल देंगे, आपको भी उठा के फेंक देंगे, आपके माबूदों को भी उठा के फेंक देंगे। मैंने आपसे अर्ज किया था कि ये बात जो कही जाती है कि फिरौन ने खुदाई का दावा किया था, तो इसमें जाहिर है कि यहाँ इस आयत में आप देख रहे हैं और मुलाजा फरमा रहे हैं कि फिरौन के खुद अपने माबूद हैं। वालिया तक, मैं माबूद का तर्जुमा वक्ती तौर से कर रहा हूँ, ये मैं आपसे कई दफा अर्ज कर चुका हूँ कि इलाह का तर्जुमा माबूद नहीं होता, और इसको मैं आज तफसील से आपको समझाऊंगा कि इलाह का तर्जुमा हकीकत में क्या होता है, लेकिन मैं वक्ती तौर से, इसलिए कि उर्दू में कोई मुतबादिल नहीं है और तफसील के साथ बात कहने का मौका नहीं है, इसलिए मैं अभी वक्ती तौर से इसका तर्जुमा माबूद कर रहा हूँ कि ये आपको और आपके माबूदों को जो है खत्म कर देगा, यानी ये आपको भी खत्म कर देगा, आपकी सियासत, आपकी हुकूमत छीन लेगा और आपका मजहब भी खत्म हो जाएगा यहाँ से। तो इसलिए कोई एक्शन लेना चाहिए इनके खिलाफ, बनी इसराइल के खिलाफ कोई एक्शन लेना चाहिए फौरन, ऐसा एक्शन कि जिससे आपका इख्तदार, आपका तख्त सलामत रहे और जिससे कि आपका सियादत और मजहबी क़ियादत सब सलामत रहे, ऐसा कोई एक्शन आप ले। ये उन्होंने कहा फिरौन के कौम के सरदारों ने, यानी मेंबरान पार्लियामेंट ने, जो होलसोल थे, जो ऑर्डर देते थे फिरौन को, फिरौन से पूछता था माजा तामरून, बताओ मुझे क्या हुक्म देते हो, ये पूछता था वो कि माजा तामरून, मुझे क्या हुक्म देते हो, उनके ऑर्डर के मुताबिक वो काम करता था फिरौन। अतजर मूसा वकौमहु लियफसदु फिल अर्ध वयज़रक आलिहतक, कि तुझे और तेरे आलिहा को छोड़ देंगे। अब जो कि ये आमतौर से मशहूर है कि फिरौन ने खुदाई का दावा किया था, अब यहाँ पर फिरौन के चूंकि खुदा खुद मालूम हो रहे हैं आलिहतक, फिरौन के खुद माबूद हैं, तो ये एक बड़ा उलझन बन जाती है उन लोगों के लिए जो ये कहते हैं कि फिरौन ने खुदाई का दावा किया था। तो इसका तर्जुमा करते हैं, वो तुझे छोड़ दे और तेरी जो मूर्तियां तूने बना रखी हैं अपनी छोटी छोटी उनको छोड़ देंगे, यानी तुम्हें बड़े को भी छोड़ देंगे, तुम्हारी मूर्तियों को भी छोड़ देंगे। आलिया का तर्जुमा किया उन्होंने, वो जो मूर्तियां तुम्हारी बना रखी हैं, जहन को तो वहीं घुमा रखा है ना, इलाह का तर्जुमा तो माबूद ही करना है, मूर्ति ही करना है, लिहाजा कुरान करीम ने, यानी हालांकि इसमें कोई माकूलियत नहीं है, फिर तुझे भी छोड़ देंगे तेरी मूर्तियों को भी छोड़ देंगे, ये बात हुई, ये बात बनी, जब तुझे छोड़ देंगे तुझे जड़ खत्म हो जाएगी तो मूर्तियों का क्या सवाल है, कि तुझे भी छोड़ देंगे और तेरी मूर्तियों को भी छोड़ देंगे, ये इसका मतलब नहीं है, बल्कि ये कि तुझे भी और तेरे माबूदों को भी, यानी जो तुम्हारा दीन है, जिसकी तुम प्रस्तिश करते हो, जिस पर तुम्हारा कायम है, उसको छोड़ देंगे। थोड़ा सा तो मैं आपको ये बताऊंगा कि इन लोगों का जो दावा खुदाई था वो क्या था, यानी जो दावे इन्होंने किए थे पिछले दर्स में, मुझसे एक साहब ने कहा फिर दावा क्या था, बाद में जब लोग हम जाने लगे थे, तो जो दावा था वो मैं आपको बताता हूँ क्या है। नमरूद के बारे में भी हमारे यहाँ ये मशहूर है कि उसने खुदाई का दावा किया था, और फिरौन के बारे में भी ये मशहूर है कि उसने खुदाई का दावा किया था, लेकिन आप देखें फिरौन अपने आप को रब कहता है ना, रब्बुकुम अलआला, कि मैं तुम्हारा रब आला हूं, तो रब का तर्जुमा क्या होता है अरबी में, इलाह का तर्जुमा क्या होता है, इसे हमें देखना चाहिए। रब का लफ्ज जो है कुरान करीम में कोई यही तो नहीं बोला गया कि फिरौन के दावे के बारे में, रब का लफ्ज तो कुरान करीम में बहुत जगह बोला गया है, और हम देख सकते हैं कि रब के माना क्या होते हैं। आमतौर से रब का तर्जुमा किया जाता है परवरदिगार, रब का तर्जुमा किया जाता है परवरदिगार, पालने वाला, लेकिन रब का तर्जुमा परवरदिगार नहीं है, रब का तर्जुमा मालिक और बादशाह है, अरबी में रब का तर्जुमा है मालिक और बादशाह, ना कि परवरदिगार। परवरदिगार उसका एक मफहूम है लेकिन ये उसका असासी मफहूम नहीं है। कुरान करीम में आप देखें खुद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और खुद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, देखिए रब का लफ्ज बोलते हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम कहते हैं जिंदा में है, जेल में है यूसुफ अलैहिस्सलाम, दो आदमी आते हैं उनके पास, कैदी ख्वाब देखते हैं और कहते हैं कि हमने ख्वाब देखा है, मैंने देखा है कि मैं शराब निचोड़ रहा हूँ और मैंने देखा है कि मैं रोटी खिला रहा हूँ अपने मालिक को, यानी मेरे सर पर रोटियां रखी हैं और चीलें उसको खा रही हैं, परिंदे उसको खा रहे हैं, इसकी ताबीर क्या है? तो मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अम्मा अहदुकुमा फैसकी रब्बहू खमरा, तुम में से जो एक है वो अपने रब को शराब पिलाएगा, अपने रब को फैसकी रब्बहू। मैं इन्हीं मेरी ख्वाहिश है कि इस दर्स में उलमाए किराम आने चाहिए ताकि वो इन बातों को समझ सके।
अल्लाह के फजल करम से आप में इतनी ज़हनी सलाहियत तो पैदा हुई है दर्स को मुसलसल सुनने से कि आप इन चीजों को फॉलो कर लेते हैं, समझ लेते हैं, लेकिन ज्यादा बेहतर तौर पर इसको समझ सकते हैं उलमाए किराम। तो कुरान करीम की आयत में हम देखते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि फैसकी रब्बहु खमरा, वो अपने रब को शराब पिलाएगा। तो रब कौन है? यानी बादशाह, अपने रब को यानी अपने बादशाह को शराब पिलाएगा। जब दूसरे आदमी से कहते हैं वस्कुरनी इंदा रब्बिक, तुम अपने रब से मेरा तज़किरा करना कि मैं जेल में पड़ा हूँ यहाँ पर, वस्कुरनी इंदा रब्बिक, तुम अपने रब से कहना कि मैं यहाँ जेल में पड़ा हुआ हूँ, इसके क्या मतलब है? यानी अपने बादशाह से कहना, इस बात को अपने बादशाह से कहना। वहां पर जो है औरतें इल्जाम लगाती हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर और आते हैं ख्वाब की ताबीर पूछने के लिए। तो उस ख्वाब की ताबीर पूछने वाले से कासिद से जो कासिद है बादशाह का, यूसुफ अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं? जाओ अपने अपने रब के पास जाओ और उनसे पूछो कि औरतों ने क्या इल्जाम लगाया था, औरतों ने क्या कहा था। इर्जिया इला रब्बिक फसअलहु मा बालु निस्वति अल्लाती क़ता'ना अयदीहुन, वो औरतें जिन्होंने हाथ काट लिए थे उनका क्या मामला है, अपने रब से जाकर पूछो, यानी अपने बादशाह से जाकर पूछो। तो बादशाह को रब कह रहे हैं, कुल औज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास, मैं पनाह चाहता हूँ उससे जो रब है, जो मलिक है, जो इलाह। इलाह का तर्जुमा भी अभी मैं आपको बताऊंगा। कुरान करीम में जगह जगह है रब्बुल इज्जत है, अल्लाह ताला रब्बुल इज्जत है, तो क्या इज्जत का परवरदिगार है, यानी इज्जत को पालता है? रब्बुल अर्श है, तो क्या अर्श को पालता है? रब्बुल अर्श है अल्लाह तबारक ताला। रब्बुल माल कहते हैं उस आदमी को जो कारोबार में माल लगाता है, तो क्या वो माल को पालता है? परवरिश का मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ कि परवरिश इसका मफहूम है, लेकिन कुरान करीम में जगह जगह कुरान करीम शिकायत फरमा रहा है, इत्तखाज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह, इन लोगों ने अपने उलमा को, अपने मुफ्तियों को रब बना लिया है, अरबाबम मिन दूनिल्लाह। यह किताब तआलो इला कलिमतिन सवाइन बैना व बैनकुम अल्ला नअबुदु इल्लल्लाह व ला नुशरिका बअदुना व ला नत्तखिज़ बअदुना बअदन अरबाबम मिन दूनिल्लाह, हम ये तय कर लें कि हम अपना मालिक अल्लाह के अलावा क्या, कि वो जिस बात को हलाल कहते थे उसको हम हलाल समझते थे और जिसको हराम कहते थे उसको हम हराम समझते थे। ये तिर्मिज़ी शरीफ की मशहूर हदीस है और दीगर किताबों में भी है। कुरान करीम की इस आयत के बारे में सवाल किया कि कुरान करीम हम पर इल्जाम क्यों लगा रहा है, हमने उनको खुदा तो नहीं बनाया है, कुरान करीम ये क्यों कह रहा है कि तुमने रब बना लिया है उनको अपना, इत्तखाज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह, कि उन्होंने जो है अपने उलमा को और अपने अहबार को और अपने रुहबान को रब बना लिया है, तो हमने कहां उनको खुदा बनाया है, हमको खुदा कहां कहते हैं? तो उसका हुजूर अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब दिया कि क्या ऐसा नहीं है कि तुमने अपनी अकल की बागें उनके हाथ में दे रखी हैं, वो जो चाहे कहते हैं और तुम उसको मानते हो, वो हलाल कहें तो हलाल और हराम कहें तो हराम तुम मान लेते हो। हज़रत अली बिन हातिम ने इरशाद फरमाया कि हाँ ऐसा तो था, तो आपने फरमाया यही है रब बनाना, यही होता है रब बनाना, किसी को अपना ऐसा मालिक और आका समझ लेना कि उसके आगे दम न मारा जाए, चूं चरा न की जाए, ये है रब बनाने का मतलब। इसका दावा किया है फिरौन ने कि मैं तुम्हारा रब आला हूँ, यानी मैं तुम्हारा मालिक और आका हूँ, मेरे आगे किसी को चूं चरा करने की कोई गुंजाइश नहीं है। ये मतलब नहीं है कि वो खालिक समावत वल्अर्ज़ फातिर समावत वल्अर्ज़ अपने आप को कह रहा है, वरना अगर वो ये बात कहे तो क्या दरबारी इतने बेवकूफी के वो ये नहीं कह सकते हैं कि आप हमसे ये क्यों पूछ रहे हैं कि माज़ा तामरून, मुझे हुक्म दो मैं क्या करूं, कोई खुदा की अपने मखलूकात से ये पूछा करता है कि मुझे हुक्म दो कि मैं क्या करूं, ये कौन पूछता है, मुझे बताओ कि मैं क्या करूं, ये जादूगर का कैसे जादूगर बुला रहा है, जादूगर मुजाहरा कर रहे हैं, खुदा कहीं जादूगरों के ताबे फरमान होते हैं और फिर इल्जाम लगाते हैं कि तुमने साजिश की है चोरी छुपे, तो खुदाओं को पता नहीं चलता है कि साजिश का, इतनी बहुत मुल्क के पूरे अवाम के सामने ये बात वो कह रहा है, तो अवाम में से एक आदमी उसे ही नहीं पूछ रहा है कि तुम खुदा हो, तुम्हें साजिश का पता क्यों नहीं चला, तुमने जादूगरों की मदद क्यों ली, तुमने दूसरों से पूछा क्यों, ये कोई पूछ नहीं रहा है, जो कॉमन सेंस की बात है। फिरौन अपने आप को रब्बे आला कह रहा है और कह रहा है अलैस अली मुल्कु मिस्र, क्या ये मिस्र का मुल्क मेरा नहीं है, सारी दुनिया की बात नहीं कर रहा है, अलैस अली मुल्कु मिस्र वहाजी लनहारु तजरी मिन तहती अफला तुबसिरून, तुम देखते नहीं ये नहरें मैंने जारी की हैं, ये डैम मैंने बनाए हैं, क्या मेरा हक नहीं बनता है, क्या मैं तुम्हारा रब्बे आला नहीं हूँ, यानी तुम्हारा ऐसा आका, तुम्हारा ऐसा मालिक नहीं हूँ कि मेरे खिलाफ तुम्हें चूनो चरा करने की कोई गुंजाइश नहीं है। फिरौन के बारे में आप देखिए कुरान करीम के 24वें पारे में एक दरबारी फिरौन के मेंबर पार्लियामेंट की तकरीर नकल की गई है, एक रजुल मोमिन की जो छुपा हुआ मुसलमान था और वो कुछ जानता नहीं था, वो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया था लेकिन फिरौन की पार्लियामेंट में शामिल था, उसकी एक तकरीर जो है कुरान करीम में 24वें पारे में नकल की गई है। आप ये देखें कि वो दरबारियों से मुखातब करके क्या कह रहा है और फिरौन से मुखातब होकर वो क्या कह रहा है, और उसमें साफ तौर से ये बात मौजूद है कि वो फिरौन को और दरबारियों को कायल कर रहा है कि जब तुम एक खुदा के मानने वाले हो तो तुम इनकी बात क्यों नहीं मान रहे, जब तुम खुदाए बट्टर पर यकीन रखते हो, बाकायदा कह रहा है, यानी खुदाए बट्टर पर वो यकीन रखते हैं फिरौन उसके दरबारी। देखिए 24वें पारे में पूरी तकरीर मैं आपको सुना रहा हूं जो फिरौन के दरबारी यानी फिरौन का जो रजुल मोमिन कर रहा है, ये पूरी मौजूद है और इसमें साफ तौर से वो कायल कर रहा है पूरे दरबार वालों को, पूरे उनके पार्लियामेंट के मेंबरों को, पूरे फिरौन को और पूरे सरदारों को,
वो कायल कर रहा है। अगर फिरौन खुदाई का दावेदार है तो ये तकरीर वो कैसे कर सकता है, कैसे कर सकता है, उनको कायल कैसे कर सकता है इन दलाइल से। आप ये देखो, ये 24वें पारे में निस्फ के करीब है, ये यानी जहाँ निस्फ होता है 24वें पारे का, ये वो रुकू है और सूरह अल मोमिन है। अल मोमिन नाम ही उसी आदमी के नाम पर है, इसका नाम सूरह अल मोमिन उसी शख्स के नाम पर है जो छुपा हुआ मोमिन था फिरौन के दरबारियों में और किसी को मालूम नहीं था। बहुत मुमकिन है वो बने इसराइल का आदमी हो, ये भी मुमकिन है, किप्ती हो, ये भी मुमकिन है। मेरा ख्याल है वो किप्ती है, मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन वो किप्ती कौम का, फिरौन सरबरावदा कौम का आदमी है। बल्कि फिरौन का ये खौफ नकल किया गया है तौरात में कि हमें डर है कि बनी इसराइल की बढ़ती हुई आबादी में कहीं हमारे जो मुनहरिफ लोग हैं ये मिल करके बनी इसराइल को अपने साथ मिलाकर मेरा तख्त ना लौट दे। ये उसने यानी मेरे दरबारियों में कुछ ऐसे मुनहरिफ हैं जो बनी इसराइल से मिलकर के सियासी इनकलाब ला सकते हैं, जो मुझसे नाराज हैं। यानी जैसे आजकल है लोग डरते हैं कि कहीं ये लोग जो है हरिजनों वरिजनों को मिला के हमारा इख्तियार ना लौट दें, कहीं हमारे खिलाफ ना हो जाए, एक ना हो जाए, इन्हें आपस में बांटना तोड़ना चाहिए। वो फिरौन को भी खौफ है और उसी उन्हीं दरबारियों में से ये दरबारी जो है वो तकरीर कर रहा है। सूरह अल मोमिन का जो है ये देखिए, फिरौन जो है दरबार में क्या ऐलान करता है, दरबार में खड़े होकर जो उसका मेंबर पार्लियामेंट है वो क्या तकरीर करता है। फिरौन ने कहा कि छोड़ दो मुझको, जरूरी अक्तुल मूसा वली यद रब्बा, मैं मूसा को कत्ल करना चाहता हूँ। इन्नी अखाफ अन युबदिला दीनकुम, मैं डरता हूँ कि वो तुम्हारा दीन तब्दील कर देगा, और अन युज़रा फिल अर्ज़ फसाद, या जमीन में वो मुल्क में कोई झगड़ा खड़ा कर देगा, मैं डरता हूँ। वकाला रजुल मुमिनु मिन आल फिरौन, देखिए यहाँ किप्ती है, वो किप्ती है यानी फिरौन ही के औलाद में से है, फिरौन ही के दरबारियों में से है। वकाला रजुल मुमिनु मिन आल फिरौन, फिरौन के दरबारियों में से, फिरौन ही के खानदान में से, आल वानी फिरौन वालों में से, जो फिरौन के लोग थे उनमें से एक आदमी ने खड़े होकर के कहा, क्या कहा, जो अपना ईमान छुपाए हुआ था, ये कहा, क्या तुम एक शख्स को सिर्फ इस बिना पर कत्ल करना चाहते हो कि वो यूं कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, हालांकि वह तुम्हारे रब की तरफ से दलाइल लेकर के आया है। अगर वह झूठा है तो उसका झूठ तो खुद उसी पर पलट जाएगा, लेकिन अगर वह सच्चा है तो जिन हौलनाक नतीज का वह तुमको खौफ दिलाता है उनमें से कुछ नतीज तुम पर जरूर आएंगे। अल्लाह किसी ऐसे शख्स को हिदायत नहीं देता है जो हद से ज्यादा गुजर जाए और झूठ बोलने लगे। ऐ मेरी कौम के लोगों, आज तुम्हें इस मुल्क में बादशाही हासिल है और आज तुम मुल्क में गालिब हो। या कौमी लकुमुल मुल्कुल यौमा ज़ाहिरीन फिलाओ, आज तुम्हें इस मुल्क में बादशाही हासिल है। तो मैं यंसुरुना में बासिल्लाहि जाना, लेकिन अगर खुदा का अजाब हम पर आ गया तो फिर कौन है जो हमको बचा सकेगा। काला फिरौन मावरीकुम इल्ला मा अरा, फिरौन ने कहा, मैं तो तुम लोगों को वो राय दे रहा हूँ जो मुझे तुम्हारे हक में मुनासिब लगती है, और मैं तो उस रास्ते की तरफ रहनुमाई करता हूँ जो हमारे अवाम के लिए ठीक है। वमा अधिकुम इल्ला सबील अदशाद, लेकिन उस ईमान वाले ने कहा कि ऐ कौम, मैं डरता हूँ कि कहीं तुम पर वो अजाब ना जाए जो इससे पहले बहुत सी कौमों पर आ चुका है, जैसे नौ नूह, आद और समूद और उनके बाद वाली कौमों पर आया था, और अल्लाह अपने बंदों पर कभी जुल्म का इरादा नहीं रखता है। ऐ मेरे कौम, मुझे डर है कि कहीं तुम पर वो दिन ना आ जाए कि तुम फरियाद और फुगान करते रहो, तब तुम एक दूसरे को पुकारोगे और भागे फिरोगे, मगर उस वक्त अल्लाह से बचाने वाला तुम्हें कोई नहीं होगा। इससे पहले यूसुफ तुम्हारे पास आए थे निशानियां लेकर, तुम बराबर उनके बारे में शक करते रहे। अब इसको गौर से सुनिए क्या कह रहा है, तुम बराबर उनके बारे में शक करते रहे, फिर उनके दरबारियों से कह रहा है, यहां तक कि जब उनका इंतकाल हो गया तो तुमने यूं कहा कि अब अल्लाह इनके बाद कोई रसूल नहीं भेजेगा। हत्ता इज़ा हलका कुल्तुम लन यबअसल्लाहु मिन बादिही रसूला, तुमने ये कहा कि अब अल्लाह इनके बाद कोई रसूल नहीं भेजेगा। फिरौन ने कहा, फिरौन की कौम के दरबारियों ने कहा, गोया अल्लाह पर उन्हें यकीन है, वो समझते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम एक रसूल आए थे लेकिन अब कोई रसूल हमारे पास नहीं है। हत्ता इज़ा हलका कुल्तुम लन यबअसल्लाहु मिन बादिही रसूला कज़ालिक युज़िल्लुल्लाहु मन हुवा मुसरिफुन मुर्ताब, ये सारी आयतें हैं जो बता रही हैं कि फिरौन के दरबारियों में खड़े होकर वो दरबारी कह रहा है कि यूसुफ के इंतकाल के बाद तू ही ने कहा था कि अब अल्लाह कोई रसूल नहीं भेजेगा, लेकिन जब एक रसूल तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से आया है तो मैं डरता हूँ कि तुम पर खुदा का अज़ाब ना आ जाए। बिल्कुल यही बात नमरूद के बारे में है। नमरूद के बारे में खुदाई का दावा मशहूर है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो दरबार नमरूद में कह रहे हैं जो बात, और जो कौम के सामने कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, इन्नी वजह तो वजह लदीफ तरफ समावर सातवें पारे में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ही मकूला नकल है, वो भी देखिए नमरूद वालों से क्या कह रहे हैं। अगर नमरूद ने खुदाई का दावा किया है तो ये कैसे कह सकते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम, देखिए सातवें पारे में आप उसको मुलाजा फरमाइए, सलासा के ऊपर ये है ये रुकू, उसमें कह रहे हैं कि तुम अल्लाह के ऊपर यकीन रखते हुए भी दूसरों को शरीक करार देते हो, ये मैं कैसे मान सकता हूँ। इसको आप देखें कि वो जो सितारे जो रात को तुलू होते हैं उसके बाद फिर कौम के सामने खड़े होकर वो जो डिक्लेरेशन देते हैं मूसा अलैहिस्सलाम यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उसमें साफ तौर से इस बात की कहते हैं, इसमें अगर फ्लैपर्स में रख दूं तो मुझे आसानी से मिल जाए, लेकिन ये शुरू से मुझे मौका नहीं मिलता देखने का। देखिए ये है
وَكَيْفَ أَخَافُ مَعَشَرَتَكُمْ, نمرود کی قوم سے کہہ رہے ہیں میں کیسے ڈروں تمہارے شریکوں سے. وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ, جبکہ تم اس بات سے نہیں ڈرتے کہ تم اللہ کے ساتھ شریک کر رہے ہو دوسروں کو. مَالَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا, حالانکہ اس کے لیے کوئی دلیل, شریک ہونے کے لیے کوئی دلیل تمہارے پاس نہیں ہے. یعنی اللہ پر تم یقین رکھتے ہو لیکن اللہ کے ساتھ تم یقین کر رہے ہو. یا قوم اتحاجوننی فی اللہ وقد ادان ولا اخاف ما تشركون به الا ان شاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما فلا تذكرون وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله, تم نے تو اللہ کے ساتھ دوسرے کو شریک کر لیا حالانکہ امن انہی کے حصے میں ہے جو ایمان کے ساتھ دوسری چیز گڈمٹ نہیں کرتے. الذين امنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, تم گڈمٹ کر رہے ہو, تمہیں ڈر نہیں لگتا, اللہ پر ایمان بھی رکھتے ہو ساتھ میں دوسرے کو شریک بھی کر رہے ہو. تو نمرود کے دربار میں یہ بات موجود ہے. پھر یہ کہ جب وہ رب اعلیٰ کہہ رہا ہے تو میں نے آپ کو بتایا کہ رب اعلیٰ کا مطلب کیا ہے. اب آئیے لفظ الہ کی طرف, الہ کا مطلب کیا ہوتا ہے, الہ کے معنی کیا ہے. عام طور سے الہ کا ترجمہ کیا جاتا ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, یہی ترجمہ ہے. پہلا کلمہ طیب طیب معنی پاک, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, مسلم اللہ کے رسول ہیں, یہی بچوں کو رٹایا بھی جاتا ہے. لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر اس کا مطلب یہ اللہ کے سوا کسی کی پوجا نہیں کی جاتی دنیا کے اندر, تو جھوٹ ہے, کی جاتی ہے. بہت سے معبود ہیں اللہ کے سوا دنیا میں, لوگ بتوں کو پوچھتے ہیں, لوگ جو ہے پیڑوں کو پوچھتے ہیں, ستاروں کو پوچھتے ہیں, جانوروں کو پوچھتے ہیں, معبود تو نہ جانے کتنے ہیں. اللہ کی عبادت تھوڑی کی جاتی ہے دنیا میں, نہ جانے کتنے کی عبادت کی جاتی ہے اللہ کے علاوہ. تو پھر یہ کیا مطلب ہوگا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے دنیا میں؟ تو اس میں آپ بریکٹ کرتے ہیں حقیقی, کہ معبود حقیقی کوئی نہیں ہے اللہ کے سوا, ایک بریکٹ اس میں آپ بڑھاتے ہیں. لا الہ میں آپ معبود حقیقی کا لفظ بڑھاتے ہیں, لیکن حقیقی کا مطلب کیا ہے؟ جتنے لوگ بھی اپنی معبودوں کی عبادت کرتے ہیں وہ حقیقت میں تو کرتے ہیں, کوئی حقیقت ہے کہ لوگ کرتے ہیں حقیقت میں کرتے ہیں, تو حقیقی تو ہوئے جب حقیقت میں ان کی عبادت کی جاتی ہے تو حقیقی ہوئے, ظاہر ہے کہ وہ فرضی تھوڑی ہوئے. جو آدمی جو ہے ستارے کو پوج رہا ہے, جو آدمی پوج رہا ہے چاند کو پوج رہا ہے, کسی درخت کو پوج رہا ہے, وہ معبود حقیقی نہیں کہ فرضی ہے کیا؟ وہ تو پوج رہا ہے, پھر کیا مطلب ہے؟ پھر اس کا ترجمہ کرتے ہیں لوگ مستحق عبادت, یعنی اس کو مزید کلیئر کرنے کے لیے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے, یہ عبادت کا لائق نہیں ہے, مستحق عبادت. اس کو ذرا میں آپ کو سمجھانا چاہوں گا, تھوڑا سا آپ ذہن پہ زور دیں, شاید آپ کے سمجھ میں آ جائے. قرآن کریم نے ہر جگہ لفظ الہ کو بطور استحقاق عبادت بولا ہے, لہذا اس کا ترجمہ مستحق عبادت نہیں ہو سکتا. اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی, میں الہ ہوں لہذا میری ہی عبادت کرو. یہ ایسی بات ہے جیسا یہ بڑے ہیں لہذا لڑکی کی تاریخ ان سے ہی رکھواؤ, یعنی چونکہ بڑے ہیں اس لیے ان سے رکھواؤ. تو بڑے کا ترجمہ یہ نہیں ہو سکتا کہ لڑکی کی تاریخ رکھنے والا, یہ ترجمہ نہیں ہو سکتا. یہ تو استحقاق ثابت کرتا ہے اس بات کا, چونکہ بڑے ہیں اس لیے تاریخ ان سے رکھواؤ, چونکہ وہ الہ ہے لہذا اس کی عبادت کرو. تو الہ کا ترجمہ مستحق عبادت نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ تو دلیل ہے استحقاق عبادت کی کہ وہ الہ ہے, چونکہ لا الہ الا ہو فاعبدہ واستبل عبادت, اس کے سوا کوئی الہ نہیں لہٰذا اسی کی عبادت کرو. تو پھر کیا ترجمہ ہے الہ کا, کیا معنی ہے الہ؟ عربی میں نصحیح طور سے بیٹھ جائے اس کا مطلب کیا ہے, اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے. پہلے ہم اس کا مادہ دیکھتے ہیں, مادہ کیا ہے, کس کس موقع پہ الہ کا لفظ بولتے ہیں, پھر اس کا اساسی مفہوم دیکھتے ہیں, اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم نے اس کو کس معنی میں بولا ہے, اور اس کو کیوں مطلب یہ کہ بائی پاس کیا جاتا ہے قرآن کریم کے اس لفظ کو, اس معنی کو جو قرآن کریم جس معنی میں بولتا ہے الہ کے, کیوں بائی پاس کیا جاتا ہے یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا. یہ عرب کے معنی کو کیوں بائی پاس کیا جاتا ہے یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, لیکن یہ کہ ہم یہ دیکھیں پہلے کہ الہ کے اساسی معنی کیا ہے عربی میں. جب آپ حیران و سرگشتہ ہوں تو عربی میں کہتے ہیں الہ اذا تحیر, کسی بھی ڈش میں پریشان ہے کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی, الہ اذا تحیر, جب پریشان ہو. الہ اذا اجارہ ہو, جب کسی کے پاس آپ پناہ لیں, کوئی آپ پریشان ہیں بھاگے چلے آ رہے ہیں پناہ لیں, تو کہیں گے الہ, یعنی آپ اس نے آپ کو پناہ دی, اس نے آپ کو پناہ دی. الہ الفصیل اذا ولا بیمہ, بچہ جو ہے بھاگا ہوا ہے گھبرایا ہوا تھا سوا اور ماں کے تھن سے چمٹ جائے, جا کر ہرنی کا بچہ بچے گا بچہ, تو کہتے ہیں الہ کہ وہ چمٹ گیا, اسے چمٹ گیا, اسے چپک گیا. یہ بانا یہ کوئی اساسی مفہوم ہے, سکون بخشنا, سکون بخشنا, چپٹا لینا, کسی حیرانی سرگشتی میں جو ہے سر تھپکنا. اور پھر اسی معنی میں پھر اقتدار اور حکومت کا مفہوم آتا ہے جو قرآن کریم جگہ جگہ بولا ہے, وہ میں آیت کا استعمال آپ کو بھی بتاؤں گا. تو الہ کا مطلب اگر ہم یہ دیکھتے ہیں قرآن کریم کی آیت, مثلا کیا کہتی ہے, لوکان فیہما آلہۃن, ایک آیت میں پڑھتا ہوں, بہت سی آیتیں پڑھتا ہوں, آپ دیکھتے جائیے, لوکان فیہما آلہۃن الا اللہ لفسدتا, اگر دنیا میں خدا کے سوا کوئی اور الہ ہوتا تو یہ زمین جو ہے اس دنیا میں فساد پھیل جاتا, کائنات میں فساد پھیل جاتا اگر خدا کے سوا کوئی الہ ہوتا. تھوڑا سا ذہن کو آپ کنسنٹریٹ کر لیں پلیز,
अगर उलमाए किराम होते तो मुझे बड़ी खुशी होती, लेकिन आप जरा समझे कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। अगर खुदा के सिवा दुनिया में कोई इलाह होता तो इस दुनिया में फसाद फैल जाता। अगर इलाह का तर्जुमा यह है कि इबादत जिसकी की जाए माबूद, तो आयत का तर्जुमा यह बनता है अगर खुदा के सिवा दुनिया में किसी की इबादत की जाती तो जमीन में फसाद फैल जाता। यही तो मतलब, अगर दुनिया में माबूद कोई और होता यानी किसी और की इबादत की जाती अल्लाह के अलावा तो दुनिया में फसाद फैल जाता। लेकिन दुनिया में ना कितनी इबादत की जा रही है, ना सितारा टकरा रहा है, ना चांद टकरा रहा है, ना कुछ हो रहा है। इलाह तो है खुदा के सिवा दुनिया में, लेकिन कोई भी फसाद नहीं फैल रहा है। अगर इलाह का तर्जुमा माबूद करें तो क्या मतलब होगा इसका, लोकाना फीहिमा आलिहतुन। अगर और कोई माबूद होता अल्लाह के सिवा यानी और किसी की इबादत की जा रही होती अल्लाह के अलावा तो दुनिया में फसाद ना फैलता। क्या इसका तर्जुमा ही नहीं कर सकते आप, लोकाना हाउलाई अलिहतुन मा वरदूहा। अगर ये लोग इलाह होते तो दोजख में न जाते। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है लोकाना हाउलाई अलिहतुन मा वरदूहा, दोजख पर से ना गुजरते। यानी अगर इसका तर्जुमा आप यूं करें, अगर इनकी इबादत की जाती होती तो ये दोजख पर से ना गुजरते। तो बात की जाती है उनकी, की तो जाती है, फिर क्यों गुजर रहे हैं दोजख के ऊपर से, क्यों गुजर रहे हैं, बात की जा रही है उनकी और गुजर भी रहे हैं। तो अगर ये इनकी इबादत की जाती होती तो ये दोजख पे से ना गुजरते, इबादत की भी जा रही है और दोजख से गुजर भी रहे हैं। तो कुरान करीम की आयत का मफहूम क्या रह जाता है, लौकाना माहु आलियातुन कमा यकूलून इज़ लतगौ अर्शी सबीला। अगर अल्लाह के अलावा कोई आलिहा होते एक दूसरे पर चढ़ दौड़ता, अपने अपना जो बनाया हुआ लेके भाग जाता, जमीन मैंने बनाई है मैं लेके जा रहा हूँ, आसमान मैंने बनाया मैं लेके जा रहा हूँ। अगर इसका तर्जुमा यूं करें, अगर अल्लाह के सिवा दूसरों की इबादत की जा रही होती तो हर एक अपना अपना हिस्सा लेके भाग जाता, कोई मतलब ही नहीं बना इसका, हिस्सा ही किसी का जो लेके भाग जाता। लिहाजा इसका तर्जुमा आप यूं करेंगे, जिसका सल्तनत हो, जिसका इख्तदार हो, जिसकी ताकत हो, वो है इलाह। अब सारी आयतों का मतलब आपकी समझ में आएगा, और कुरान करीम की सारी आयतों का, लौकाना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदा, अगर दुनिया में खुदा के सिवा किसी और का इख्तदार होता तो ये जमीन फसाद से दोचार हो जाती, आसमान और सितारे आपस में लड़ जाते अगर अल्लाह के सिवा किसी और का इख्तदार होता। इबादत की जाती नहीं, अगर किसी और का इख्तदार होता। अगर अल्लाह के अलावा लौकाना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लौकाना हौलाई आलिहतुन मा वरदूहा, अगर इनका कोई इख्तदार होता तो ये दोजख के ऊपर से ना गुजरते, रोक लेते अपने आप को दोजख पे जाने से। अगर इनका कोई इख्तदार होता, अगर इनका कोई बस चलता, लोकान हाउलाई आलिया तुम मैं वरदूहा, अगर इनकी इबादत की जाती तो ये दो दफे से ना गुजरते, कोई जुमला ही नहीं। अगर इनका इख्तदार कोई होता तो रोक लेते अपने आप को दो दफे से ना गुजरते, आज ये दो दफे में डाले जा रहे हैं, मालूम हुआ इनका कोई इख्तदार नहीं। लोकान हाउलाई आलिया तुम मैं वरदूहा, यही मतलब होता है ला इलाहा इल्ला अना फाबुदनी, जब उसी का सारा इख्तदार है, मेरा ही सारा इख्तदार है, तो फिर मेरी ही इबादत क्यों नहीं करते, दूसरों की क्यों करते हो। जब इख्तदार ही मेरा है तो इबादत तो उसकी होनी चाहिए जिसके हाथ में सब कुछ है, जो छीन सकता है, जो दे सकता है, और जब है नहीं दुनिया में ऐसा कोई तो ये दावा है कि दुनिया में ऐसा कोई नहीं, लिहाजा इबादत उसी का हक बनता है, उसी अल्लाह तआला का हक बनता है। अब ये एक दावा बनता है, और अगर आप ला इलाहा का तर्जुमा करें माबूद तो कोई दावा ही नहीं बनता है, ये कोई दावा ही नहीं हुआ बल्कि तो एक झूठी बात हो जाती है। फिर इबादत का मतलब क्या होगा, क्या होगा इबादत का मतलब, किस चीज की बात कहते हैं, क्या महज ये मतलब है कि पूजा, अल्लाह के सिवा किसी के आगे खुजू नहीं होना चाहिए, जैसे लोग तर्जुमा कर देते हैं खुजू और तजल्लुल, कि महज खुजू और तजल्लुल का हकदार जो अल्लाह तबारक व तआला है, उसके सिवा किसी का खुजू और तजल्लुल नहीं होना चाहिए। तो इसका क्या मतलब है, खुजू और तजल्लुल झुकना दूसरे के आगे, दूसरे के आगे इजहार करना अपनी निगुसारी, अपने आप को झुक जाना, शागिर्द उस्ताद के आगे झुकता है, बेटा बाप के आगे झुकता है, हम अपने बड़ों के आगे झुकते हैं, खुजू तो हम दिखाते हैं। और खुजू की इंतहाई शक्ल होती है सजदा और तवाफ, लेकिन सजदा तो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने खुद कराया, और तवाफ तो हम खाने काबा का करते हैं गैरुल्लाह का, खुजू की इंतहाई शक्लें, और हम हजरत अस्वद को बोसा देते हैं उसका तवाफ भी करते हैं,